तो दोस्तों आपके इन्वर्टर में भी यदि इस तरह की आवाज़ होती है, ट्रांसफार्मर आवाज़ करता है, ये देखिए कई बार करेगा कई बार नहीं करेगा और एकदम से और इसके बाद ये ओवरलोड वाली एलईडी ग्लो हो जाती है। तो ऐसे में इसके अंदर से प्रीसेट ख़राब होता है। ये देखिए ट्रांसफार्मर में से ऐसी आवाज़ आ रही है और थोड़ी देर बाद ये ओवरलोड हो गया। तो दोस्तों आपका इन्वर्टर भी यदि ओवरलोड दिखाता है या ट्रांसफार्मर की हमिंग साउंड आती है उसके बाद ओवरलोड दिखाता है, तो उस कंडीशन में आप ये वाला प्रीसेट चेंज कर दीजिए। ये प्रीसेट 20 के का होता है, कई जो इन्वर्टर होते हैं उनमें 50 के का भी होता है। और कई बार क्या होता है कि आपके लाइट सही आ रही है, इन्वर्टर ने चार्ज भी कर दिया, नॉर्मल कंडीशन में होता है, या इन्वर्टर चार्ज कर रहा होता है, उस समय भी आपके इन्वर्टर में से डक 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 की आवाज़ आती है। तो उसमें आपको ये वाला प्रीसेट होता है, ये वाला चेंज करना पड़ेगा। इसकी वैल्यू 5K की होती है, ये 5K का प्रीसेट होता है। और मैं तो आपको यही राय दूंगा कि यदि आप अपना एक प्रीसेट चेंज करते हैं तो साथ के साथ ये दूसरा भी कर दीजिए, क्योंकि इसकी फिर जो प्रीसेट आप जो लगाएंगे उसकी लाइफ फिर उस हिसाब से बढ़ जाएगी। और प्रीसेट चेंज करने के बाद भी यदि नहीं होता है, आपकी वही प्रॉब्लम बनी रहती है, तो आप इसको लगाने के बाद एक बार ये थोड़ा सा इसको घुमा के देख लीजिए। और ये नया प्रीसेट होगा तो ये हाथ से भी आराम से घूम जाता है। इसका नंबर आप देख रहे होंगे 503 नंबर है, यानी कि ये 50K का है। ये वाला 502 नंबर का है, ये वाला 5K का है। 20K का जो प्रीसेट होगा उस पर आपको 203 लिखा रहेगा। एक बात और दोस्तों, ये जो प्रीसेट आते हैं ये इस तरह के भी आते हैं और इस तरह के भी होते हैं। जो ये वाले प्रीसेट होते हैं ये सादा प्रीसेट होते हैं, ये वाले प्लास्टिक वाले प्रीसेट होते हैं। आप जब भी वो मार्केट में जाएं तो अपने इन्वर्टर में लगाने के लिए उनसे ये प्लास्टिक वाले ही प्रीसेट मांगें। ऐसा नहीं है कि आपने इनकी जगह अगर ये वाला लगा दिया तो ये काम नहीं करेगा, काम तो करेगा, पर ड्यूरेबिलिटी और लाइफ के हिसाब से ये वाले थोड़े ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो दोस्तों मैंने ये दोनों प्रीसेट लगा दिए हैं और ये इन्वर्टर भी सही से वर्क कर रहा है। तो एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ, यदि आपका ये इन्वर्टर है ये बैकअप मोड में, यानी जब आपकी लाइट नहीं आ रही है उस समय ट्रांसफार्मर हमिंग करे और ये ओवरलोड दिखाता है, या केवल एक ही कोई इसमें से भी फॉल्ट दिखाता है कि ट्रांसफार्मर हमिंग कर रहा है या ओवरलोड दिखा रहा है, उस समय आपका ये वाला प्रीसेट, इस प्रीसेट का फॉल्ट सबसे ज़्यादा होता है। इसके अलावा और भी फॉल्ट होते हैं, पर ज़्यादातर इनमें यही चीज़ ख़राब होती है। और यदि आपकी लाइट आ रही है, इन्वर्टर की मेन्स ऑन है, उस समय आपको ये ट्रांसफार्मर अगर हमिंग करें या डक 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 की आवाज़ करें तो उस समय आपका ये वाला प्रीसेट ख़राब होता है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आपका एक प्रीसेट ख़राब हो तो कोशिश यही करें कि वो ये दोनों प्रीसेट आपके चेंज कर दीजिए, जिससे आपको आगे कोई दिक्कत ना आए। ओके बाय फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।